is how minorities? The treatment meted out to the minorities in India is a record in itself, which cannot be matched by any other nation, least of all by Pakistan. So next question, I think we move to that. One question I'll be asking, because it is connected to this. In fact, 30 years, Yasin Malik trial is finally going to start. After 30 years, Wheel of Justice is starting moving. Because it took 30 years for the lady to wait for this to happen on 1990 in January. But what is really matter of concern is that the previous government kind of a patronage, the political patronage this man had been enjoying, he was sent. We witnessed the passage of several significant bills and also redundant laws, the 58 redundant laws, they unko bhi khatam kiya gaya hai. The Global Innovation Index mein India has got recognition and jo 50 jo uska jo rank hai wo jump kiya hai aur 52nd uspe rank pe. Another major step has been taken by the government to introduce the Fit India movement. Again, it's a people's and a media's initiative, जो कि सरकार, भारत सरकार के push के द्वारा हमारी यही कोशिश की जा रही है कि जो Fit India movement है, एक healthy और एक prosperous जो देश है, उसको एक Fit India की fit और healthy बनाया जाए. चंद्रयान 2 अभी हाल ही में जो चंद्रयान 2 की तो जो विक्रम लैंडर था, हालांकि करीबन 2.5 किलोमीटर की. I think as Neha has already presented to you very candidly and with the visuals which hardly require any reiteration. But to sum it up, I would say that this has been a tradition which was introduced by the Modi government in 2014 to present our account periodically. We were doing so even in the earlier 5-year term, every year, every quarterly. And since this happens to be the completion of the 100 day of the second term, it was decided by the government of India to hold press briefings in the same format across the country. And frankly speaking, I was expected to be amongst you yesterday, but we've been traveling for the last 1 week and we were in Guwahati till last evening. So it was to happen today. To sum up from what he presented, I think the greatest achievement of the 100 days is the abrogation of Article 370. And this is an achievement which I would put it in my own way, is an achievement in 100 days which would be recorded as an achievement of 100 years. You had governments, governments came, governments went, but a temporary provision of the Constitution lingered on and waited for Prime Minister Modi to take over the reins of the country before it could be done away with. It required a tremendous amount of willpower, conviction, determination. And I think that itself is evident from the manner it is being carried forward. And it carries a lot of meaning when we say this or discuss this sitting in Jammu. Because I think more than anywhere else in the country, it is a citizen of Jammu and Kashmir and a person living here who would actually realize the value of the abrogation of Article 370. I said so in Guwahati yesterday as well. Because the kind of discrimination or the kind of not getting an equitable involvement in the country's development journey, which led to a kind of an isolation, not only at the physical level but also at the mental and psychological level, has been realized in full measure by those living here, particularly the common man, the average man. And therefore, I think the value of this and the appreciation of this would be recorded much more. नहीं, चंद्रयान का जहाँ तक विषय हो तो एक एक पल की जानकारी आपको भी उपलब्ध करवाई जा रही है, लेकिन उससे भी बढ़कर के जिस प्रतिबद्धता के साथ और जिस तपस्या के साथ हमारे वैज्ञानिक कार्य करते हैं, विशेषकर अंतरिक्ष के विभाग, मुझे लगता है कि वो देखने लायक है. वो उसका उदाहरण पूरे विश्व में कहीं नहीं. पूरा जीवन 30-35 साल सारा भाई से लेकर के अभी तक उन्होंने खपा दिए.
और सबसे बड़ी उपलब्धि ये है कि हमारी अंतरिक्ष की यात्रा दूसरे क्षेत्रों की तुलना में बहुत देर के बाद शुरू हुई। नील आर्मस्ट्रांग जो अमरीका के थे, आज से 50 वर्ष पहले चांद की धरती पर अमरीका ने अपना एक मानव उतारा था। हम तो उस समय चंदा मामा दूर के ये दादी माँ के गीत गाया करते थे, जब या युवा थे तो चांद चाहता है कोई चकोर ये कहते थे। हमारा नाता ही क्या था चांद के साथ, कविता से पढ़ करके। अद्भुत बात यह है कि कहाँ से कहाँ पहुँच करके आज हमारी इनपुट्स, हमारे द्वारा उपलब्ध किए गए चित्र, चाहे वो मंगलयान के हैं चाहे वो चंद्रयान के हैं, वो नासा जो कि प्रीमियर इंस्टीट्यूशन मानी जाती है अंतरिक्ष विज्ञान में, वो अपने लिए प्रोक्योर करवा रही है। सो वी हैव एक्चुअली बिकम लीडर्स इन स्पेस साइंस एंड एज आई सेड इन माई ओपनिंग रिमार्क्स दैट इंडियाज असेंट टू द टॉप हैज बिगन थ्रू द मीडियम ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी। और दूसरा आपका क्या मोटर व्हीकल मैं जाके गडकरी जी से पहले समझ लूंगा, फिर आपके बाद। निश्चय ही ये प्राथमिकता तो रहेगी और इस तरफ सोच विचार भी प्रारंभ किया गया है, इसको लेकर के उपलब्ध उपयुक्त समय पर घोषणाएं भी की जाएंगी। राज्यपाल महोदय के माध्यम से बात आई थी कि 50,000 नौकरियां उपलब्ध करवाई जाएंगी, कुछ एक केंद्र सरकार की ओर से भी इसको लेकर के कुछ प्रक्रिया जारी है, कुछ एक्सरसाइज जारी है जिसकी घोषणा आने वाले समय में हो सकती है। लेकिन मेरा व्यक्तिगत तौर पर यह मानना है, विशेषकर पूर्वोत्तर के अनुभव से, कि युवा को उसकी जीविका कमाने के लिए सक्षम बनाने में हम कहीं चूक कर गए इन परिस्थितियों के कारण, और नौकरी देने से अधिक महत्व इस बात को दिया जाना चाहिए कि वो अपनी जीविका स्वयं कमा सके। मोर देन एम्प्लॉयमेंट इट इज़ एम्प्लॉयबिलिटी, और हमने ये 5 वर्ष में प्रयोग करके दिखाया पूर्वोत्तर में। बहुत ही एक सुंदर प्रधानमंत्री जी ने हमें कार्यक्रम दिया स्टार्टअप इंडिया, स्टैंडअप इंडिया, अनफॉर्चुनेटली दैट कुड नॉट पिकअप टू दी एक्सपेक्टेड एक्सटेंट इवन इन जम्मू एंड कश्मीर। हमने पूर्वोत्तर में उसके साथ एक और जोड़ दिया वेंचर फंड, जो युवा अपना काम धंधा प्रारंभ करना चाहता है उसको कैपिटल फंड हम मंत्रालय की ओर से देंगे, अर्थात उसे अपने माता पिता पर उसका भी बोझ नहीं पड़ना है। उसका कार्य, उसका जब ये मन में विचार आया तो उस समय ये प्रेरणा थी कि बहुत सारे हमारे युवा पूर्वोत्तर से बाहर चले जाते थे, उनको वहाँ जीविका मिली। लेकिन आज स्थिति ये है कि गुजरात और कर्नाटका से स्टार्टअप ग्रुप्स पूर्वोत्तर आ रहे हैं, और ये स्थिति मुझे विश्वास है जम्मू कश्मीर में पैदा की जा सकती है। इसी प्रकार एक रूरल लाइवलीहुड प्रोजेक्ट हमने प्रारंभ किया, जैसे मैंने शुरू में कहा अनेकों समानताएं हैं, लेकिन उन समानताओं का लाभ युवा के लिए तभी पर्याप्त ढंग से दिया जा सकता है जब नीयत साफ हो। और अब मुझे लगता है कि जिस प्रकार की नई व्यवस्था रही है उसमें हम जिस प्रकार की योजनाएं यहां उपलब्ध करवाना चाहते थे करवाने में सफल रहेंगे। जो भी निर्णय लिए जा रहे हैं केंद्र सरकार की ओर से जम्मू कश्मीर और लद्दाख को लेकर के बड़ी गंभीर सोच विचार के बाद लिए जा रहे हैं।